हे गाइस, तो आज मैं आपको दिखाऊंगा नेल आर्ट। ये मेरी बहन की है वैसे, और मेरी बहन शूट कर रही है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे आते हैं इंस्ट्रक्शंस। ये तो गए भाड़ में हैं। और ये देख सकते हैं, ये मिला है ये ग्लू, जिससे हम नेल्स चिपका सकते हैं। और ये नेल पेंट, 3 कलर्स की नेल पेंट। फर्स्ट आती है ये ग्रीन, सेकंड पर्पल, थर्ड ऑरेंज है। तो ये 3 नेल पेंट्स है। और है ना, ये देखो, ये हमारे पास ये है कॉटन बॉल है। और फिर है ना हमारे पास ये कॉटन है। और फिर हमारे पास है ये पैरों पे पहनने वाला। मैंने पता नहीं, मेरी बहन और मैंने लोगों को सबसे ज़्यादा इसको पैरों पे ही पहन के देखा है। और ये हमारे पास वाटर, ये मेरी बहन ने वाटर फिल कर रखा था। पहले मैं बना रहा था, सारी ख़राब हो गई है। तो अब मैंने आपको ये सेक्शंस तो दिखा दिया। अभी ये वाला देखो, यहाँ पे ये टैटूज आते हैं। देखो, पहले ये बिंदु बिंदु बिंदी आती है। अरे यार आजा। हाँ, तो ये आती है बिंदु बिंदु है। और इसको तो साइड में रख देता हम यहाँ पे। और देखो, ये है टैटूज, छोटे वाले, इनको भी। और ये बड़े वाले टैटूज देखो, एक तो ये वाला है। ये इसको यहाँ पे रख देते हैं। और ये एक दूसरा फ्लावर्स का है, इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। और ये भी है यहाँ पे, ये बहुत सारे पता नहीं क्या क्या बने हैं। और ये भी है। अरे यार आ नहीं रहा, बहुत दिक्कत हो रही है। हाँ तो गाइस देखो, ये रहा। हाँ तो इसको भी रख देते साइड में। तो ये सब था मेरी बहन का नेल आर्ट। बाय। पहले मैं इसको रख देता हूँ, कभी मेरी बहन वो बोले कि इसको रख, क्योंकि मेरी बहन इसको रख देता हूँ। यार आपने कभी सोचा भी है कि मैं किसी वीडियो में किसी कोई चीज को रखूंगा? आज देख लो, रख रहा हूँ सच्ची में। तो गाइस इंस्ट्रक्शंस भी लाने पड़ेंगे मेरे को। आए, मैं तो बुढ़ा हो गया, बुढ़ा। तो गाइस अब इसको बंद कर देते हैं।